क्या आपके दिमाग में भी कभी ये ख्याल आया है कि अगर हम कपड़े धोने के मशीन में बैठ जाएं तो क्या हम भी साफ हो जाएंगे? तो आइए जानते हैं कि जब यही ख्याल एक जगह के आदमी को आया तो उसने क्या किया। लॉन्ड्री एरिया में बैठा आदमी मशीन को घूर रहा था। कपड़े इतने फ्रेश हो जाते हैं तो मैं क्यों नहीं। उसने मशीन का ढक्कन खोला, अंदर चढ़ा और पैर मोड़कर ऐसे बैठ गया जैसे कोई स्पा टब हो। मशीन चालू हुई, धड़ धड़ धड़। पहले तो घूमना मज़ेदार लगा, फिर स्पीड बढ़ी और आदमी अंदर उछलने लगा जैसे कोई गुमचा हुआ कपड़ा। अचानक मशीन रुक गई, ढक्कन खुला, आदमी बाहर निकला, बाल खड़े, कपड़े टेढ़े मेढ़े और बोला, धोया तो कुछ नहीं, उल्टा मैं ही निचुड़ गया।